हेलो गाइस, विशाल एयरकॉन चैनल में आप सभी का स्वागत है। ये विंडो एसी बहुत ही पुराना है, 2005 का मॉडल है। ये 19 साल इसको हो गए हैं और इसमें दिक्कत आई है। अभी तक कोई दिक्कत नहीं थी। इसमें 19 साल पुराना ये एसी है। डेट इस पर मेंशन है। कंप्रेसर पर आप देख सकते हो। इसमें ये नॉइज़ की प्रॉब्लम आई थी। इसका जो फ़ैन मोटर है, इसमें बेरिंग में आवाज़ था, वो ओके कर दिया है हमने। एक पिछले वीडियो में बनाया है इसका वीडियो और अभी ओके हो चुका है। और इसको ओके करके हम अभी चला के दिखाएंगे आपको। बिल्कुल अच्छा परफेक्ट चल रहा है और कूलिंग कर रहा है ओके अभी भी। तो आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करें।